भोले बाबा साइकिल से बहुत सारा पटाखे लेके आ रहे थे दिवाली में जलाने के लिए। यह खतरनाक राक्षस भोले बाबा को छुपकर देख रहा था। जैसे ही भोले बाबा नजदीक आया, राक्षस ने रेत में कांटा बिछा दिया भोले बाबा का पटाखे चुराने के लिए। भोले बाबा का साइकिल जैसे ही कांटा पर चढ़ा, साइकिल पंचर हो गया। भोले बाबा साइकिल से नीचे उतर गए और कंकाल को साइकिल दे दिया पंचर बनाने के लिए, और भोले बाबा एक पेड़ के पास बैठ के गांजा पीने लगे। राक्षस भोले बाबा का सभी पटाखे चोरी करके भाग गया। भोले बाबा पटाखा न देख के बहुत गुस्सा हुए और राक्षस को पकड़ के भोले बाबा खूब पिटाई किया। फिर भोले बाबा अकेले उदास होके आने लगा, क्योंकि आपने भोले बाबा को कमेंट में हैप्पी दिवाली नहीं लिखा।